अगर आपको अस्थमा और कफ की समस्या रहती है, तो आपको इन दोनों फिंगर को जॉइंट करके और इस वाली फिंगर पर स्लाइडली अप डाउन प्रेशर के साथ मसाज करनी है। अगर आपकी बॉडी में पेन रहता है, तो आपको इस पॉइंट पर इस तरीके से राउंडली क्लॉकवाइज मसाज करनी है। अगर आपको आंखों से धुंधला दिखता है और आंखों के आगे धुंधलापन आ जाता है, चक्कर आ जाते हैं, तो आपको इस पॉइंट पर मसाज करनी है। इस पॉइंट को प्रेस करने से आपको ब्लोटिंग गैस, पेट में दर्द की समस्या नहीं रहेगी।